माशाल्लाह जी अपने भाइयों दोस्तों ने एक और उस्ताद आसिफ के घर से जोड़ा शो करा रहे माशा शाख के जोड़े का उस्ताद तुहानू खुद ही इनकी खासियत बयान करनी माशाल्लाह ये शाखे बच्चे करते बहुत आउट क्लास बच्चे इन्हों के परिवार करते हैं माशाल्लाह चेक करो आप दे यानी कि शाखी दो दे मादी विच है माशाल्लाह बहुत उड़े हुए जोड़ा जी अनारा माशाल्लाह शाख ये बिल्ले शाख जी नस्ल आई उन्होंने विचों बहुत रिजल्टेड जोड़ा माशाल्लाह बच्चे बहुत चंगे कर मादी हैगी खुमरियां दे वजूद तरह शाखा नारा माशाल्लाह तकड़ा जोड़ा है इंशाल्लाह जिस मेरे भाई को जोड़ा जाएगा अच्छे रमजान याद करेगा कार गोवाल पाकिस्तान दस्या आप लोकेशन मेरी बुरे वाला व्हाट्सएप नंबर 0317 64 86 94 नली मौजी मदी है माशाल्लाह जी बहुत ही म्यारी और तकड़ा जोड़ा है इंशाल्लाह जिस मेरे भाई को जोड़ा जाएगा अच्छे रमजान याद करेगा।